हे लवलीज, वेलकम बैक टू माय चैनल। और मेरी आवाज़ से लग रहा हो कि मैं बहुत ही ज़्यादा बीमार हूँ। आज है 31st एंड आज कुछ तो स्पेशल करने का बहुत मन करता है, बट दिस हालत मैं अभी नहा के आई हूँ, बट मेरा हेयर बहुत ही ऑयली और गंदे हो रहे हैं। पर मेरे अंदर हिम्मत ही नहीं था कि मैं खुद से हेयर वॉश करूँ, तो मैं फटाफट नहा के निकली हूँ। और अभी मैं जाऊँगी अपने सामने वाले पार्लर में थोड़ा सा हेयर वॉश करने। तो सबसे पहले मैं हल्का सा रेडी हो जाती हूँ, जस्ट स्किन केयर कर लेती हूँ क्योंकि अभी नहा के आई हूँ। सो दिस इज़ माई टोनर फ्रॉम डॉट एंड की, विच इज़ एंगल बहुत ख़राब होगा क्योंकि मेरे को एंगल मिल नहीं रहा था, इतना मैंने मेसअप कर दिया सब कुछ। तो bear with me. Next I will just use my क्या बोल रही हूँ मैं, क्या बोल रही हूँ, this you I will just use my सीरम। भूल भी जा रही हूँ यार, तबियत सच में बहुत खराब। तो मैं तो आज ऑफिस भी नहीं जा पाई, सुबह इतना फीवरिश था, बट अभी थोड़ा नहा के मतलब मेरा नोज़ एरिया पूरा जल रहा है। ओ माय गॉड। मॉइस्चराइज़र जो रिस्टॉक हो चुका है, दिस टू अप्लाई, बट मैं हमेशा हाथ से अप्लाई करती हूँ। सो दिस टुडे आई विल अप्लाई इट फ्रॉम दिस। Who always want to enjoy even for the smallest events। और आज तो न्यू ईयर है, तो ये ईयर एंड न्यू ईयर को सेलिब्रेट करना तो बनता है। आई होप कि मैं शाम तक ऐसे ही रहूँगी, तो नहीं तो पता नहीं क्या होगा मेरे साथ। ओके, लाइक माई सनस्क्रीन। Oh my god, my nose area is like literally itching क्योंकि इतना कोल्ड हो गया है। That's all. लेट्स गो। मेरा हेयर कोम करके निकल रही हूँ, सो दैट्स ऑल। और देखो मेरे बाल। एनीवे, सी यू गाइस आफ्टर सम टाइम। मुझे ठीक कर दो गाइस। भाई बहुत ही बीमार फील कर रहा है, उसको हम छोड़ के जा रहे हैं। बाय अक्कू, अक्कू बाय। गाइस हम लोग निकल गए हैं। ये स्मॉलू वो खुद भी बीमार है। इधर देख। कहाँ है? दिख, पता नहीं दिखी कि नहीं। गाइस ये सैलून इतना कुछ खास है नहीं, सो आई हैव अनदर वन जहाँ पे मैं जाती हूँ फॉर माई नेल्स स्लैश एंड एवरीथिंग। बट मुझे बस हेयर वॉश करवाना था क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बीमार थी और बहुत ऑयली हेयर हो चुके थे। बट आज का एक्सपीरियंस तो बहुत ही बेकार था क्योंकि उन्होंने जो चार्ज किया हमसे, हम शॉक हो गए। लाइक हम फर्स्ट टाइम मैं हेयर वॉश कहीं करा रही हूँ ऐसा फील हो रहा था। एनीवे, यू कीप वॉचिंग द वीडियो टिल द एंड। गाइस मेरा आईब्रोज हो चुका है एंड पूरा रेड हो गया। अब हेयर वॉश कर रही थी एंड फाइनली ये हेयर वॉश का टाइम आ गया था एंड मुझे किसी और से हेयर वॉश करवाना बहुत अच्छा लगता है। एक बहुत रिलैक्स फील होता है। गर्ल्स कैन रिलेट, सो आई थिंक इवन गाइस कैन। सो यहाँ पे अनीशा भी करवा रही थी एंड देन आप हाय बोलोगे? हाँ।
गाइस देखो कितनी सुंदर है। किसी को पर लग रहा होगा कि 5-6 इयर्स की बेटी है। सो प्रिटी। गाइस मैंने अपना हेयर वॉश करवा लिया है इतना बीमार के साथ। लेट्स सी क्या होता है। This lady was very sweet, but the price they're charging is way too much. I mean, we go to different parlor. I know the price. So charging for hair wash this much is not at all acceptable. So I'm not gonna go back there. और ये है मेरा लुक 31st नाइट का। मैं बहुत सोबर सा लुक था मेरा। नीमो, अनीशा, भाई हम सब कैब में बैठ गए थे। उसके बाद हम लोगों को जाके बैंड मिला था एंड लोग जॉनी का वेट कर रहे थे। वो सब अंदर चले गए एंड मैं बहुत ही ज़्यादा बीमार कर रही थी, तो मैंने थोड़ा थोड़ा जितना हो सके आई हैव रिकॉर्डेड। मैं बहुत ज़्यादा बीमार फील कर रही थी हाय गाइस। फिर से बोल। शर्मा क्यों रहा है? गाइस मैं बहुत ज़्यादा बीमार हूँ और इसलिए मैं ब्लॉग नहीं बना पा रही हूँ। सॉरी। वैसे कोई देखता तो नहीं है बट फिर भी सॉरी। मैं बस यहाँ पे एंजॉय करने आई हूँ पर मुझसे हो नहीं रहा। मैंने आग देखी, मेरा हालत ख़राब है और पास आ गया है। आ गया दिखाओ। मैं गाइस अब बचे हैं